सो भाई इसमें देखो कंप्लीट एग्जॉस्ट सिस्टम वगैरह लग गया, वो भी फुल फ्री फ्लो बेंड के साथ लगा, सारे स्टॉक एग्जॉस्ट वगैरह यहाँ, और उसका प्लेट वगैरह सब कुछ यहाँ। एक बार इस वाली बाइक को करते हैं स्टार्ट, और इसका अब इनिशियल एग्जॉस्ट एंड उसके बाद कंप्लीट फुल थ्रॉटल सुनो। अभी ये इसका इनिशियल है, कंप्लीट थ्रॉटल लीजिएगा अंकल। बहुत ज़्यादा लाउड हो गया।